धन धन जगत गुरु सतगुर महाराज जी की गुरु रूप प्यारी सा संगत जी जय गुरुदेव धन गुरुदेव आज पावन और पवित्र शब्द में धन धन जगत गुरु सतगुर महाराज जी हमें गुरु से ज्ञान प्राप्त करने का और अज्ञानता का नाश करने का पावन और पवित्र उपदेश बख्शिश करते हैं और सात संगत जी आज उपदेश दे रहे हैं, हैं पूरी, पूरी, पूरी मानवता को, को कि ये जो इंसान है ना, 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 ना ये अवतार की भांती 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 पैदा हुआ है हुआ है पर इसकी, इसकी जो, जो हालत है, वो ऐसी है जैसी इसने अपनी हालत कर ली है और किस लिए सास जी अज्ञानता के कारण और सतगुरुदास महाराज जी पावन पवित्र उपदेश बख्शिश करते हैं कि जीव ने दुर्लभ जन्म प्राप्त कर जो अपनी दशा, दशा है वो कुएं के मेंढक जैसी बना ली है कुएं के मेंढक की तरह बना ली है जिस तरह एक कुएं में मेंढक हो वो अज्ञानता के कारण बाहर की जो दुनिया है उसके बारे में कोई ज्ञान ही नहीं रखता उसके लिए तो सात संग जी वो जो कुआ है वही उसका संसार है और वो नाव से बाहर जाने की कोशिश करता है इसी प्रकार, प्रकार, प्रकार सात संगत जी ये जो, जो इंसान है।, है इसने, इसने वहम भरम अडंबर प्रखंड का जो कुआं है, है उसको, उसको ही भक्ति समझ लिया और सतगुरु अवदास महाराज जी पावन पवित्र गुरबानी में हमें यही समझा रहे हैं आज कि हे जीव तू कुएं का मेंढक बन के मत रह बाहर आ और जो अज्ञानता की नींद है, है उससे जाग, जाग क्या, क्या तू सोया जाग ए आना तय जीवन जग सच कर करो जैसे दादरा कच देश बदेश न बूज ऐसे मेरा मन बिखिया बिमोया कच आरा पार न सूज सासंगत जी धन धन जगत गुरु सतगुरु अवदास महाराज जी फरमाते जी हैं कि हे प्रभु जी जैसे, जैसे, जैसे कुएं में मेंढक पड़ा होता है, होता है और उसको, उसको कुएं के, के बाहर की दुनिया का कोई पता नहीं होता कोई उसे खबर नहीं होती और क्योंकि मेंढक का जो मन है ना सासंगत जी वो अज्ञानता वश है विषय विकारों में लिप्त है वो कुएं से बाहर देख ही नहीं पा रहा ना ही सांगत जी उसमें कोई रुचि है बाहर देखने की इसी प्रकार जो इंसान है वो अज्ञानता के कारण वह भ्रम अड़म्बर प्रखंड के कुएं में फंस गया है और सास संगत जी उससे उससे निकला ही नहीं जा रहा और ना ही वो कोशिश कर रहा है निकल की निकलने की तो आज जो गुरु का ज्ञान है ना सास संगत जी गुरबाणी है साचे गुरु की साची बाणी गुरुवाणी इस जग में चांदण करम बसे मन आए मन रे नाम जपो सुख होई और सतसंगत जी जो गुरुवाणी है, है ना वो, वो सत्य का मार्ग बताती, बताती है।, है।, है वो हमें अज्ञानता की नींद से जगाती है वो अज्ञानता के जो अज्ञानता का कुआं है उससे बाहर निकाल रही है और सतसंगत जी जैसे एक बार कुएं का मेंढक था सतसंगत जी उसकी दशा देखकर मानसरोवर पर रहने वाले, वाले एक हंस को उस पर दया, दया आई और उसकी दयनीय दशा देखकर उसने उसको कहा कि भाई, भाई हम तुम्हें मानसरोवर ले, ले चलते हैं महाराज जी फरमाते हैं जैसे दादरा कुछ देश विदेश न तो सासंग जी हंस ने जो मेंढक था उसको कहा कि हम तुम्हें मानसरोवर ले वहां पे जो सरोवर है बहुत बड़ा है हीरे मोती चुनकर खाएंगे आनंद का जो जीवन है वो व्यतीत करेंगे।, करेंगे तो मेंढक ने क्या किया एक कुएं की ओर दूसरे तरफ छलांग लगाई गाई, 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 एक, तरफ एक तरफ से तरफ दूसरी छलांग लगाई और हंस से पूछा क्या आपका जो मानसरोवर है इतना बड़ा है तो हंस ने कहा नहीं मानसरोवर इससे भी बड़ा है तो सात संग जी मेंढक ने एक, एक और बड़ी छलांग लगाई और फिर, फिर पूछा क्या आपका जो मानसरोवर है वो इतना वो बड़ा, बड़ा है, है। जी, जी, हंस ने कहा, हंस कहा नहीं।, नहीं वो तो वो तो इससे भी बड़ा, बड़ा है अंत में जो मेंढक था उसने एक ओर से दूसरी ओर छलांग लगा दी पूरे कुएं की और उससे पूछा क्या आपका जो मानसरोवर है इतना बड़ा है तो फिर हंस ने वही जवाब दिया नहीं, नहीं इससे भी, भी बहुत बड़ा, बड़ा और सास संगत जी, जी अब जो मेंढक है वो हंसने लगा, लगा कि आप झूठ बोल, बोल रहे, रहे हो।, हो।, हो, हो, हो इससे, इससे बड़ा, बड़ा तो, तो, तो कोई हो ही नहीं, नहीं सकता सास संगत जी इससे बड़ा तो कोई पानी का स्रोत हो ही नहीं सकता क्योंकि मेंढक के लिए तो वही सारी दुनिया है सास संगत जी तो हंस ने कहा मानसरोवर इतना बड़ा है उसका कोई अंत नहीं है तुम्हारी, तुम्हारी जो छलांगे हैं वहां पे वहां क्या करेंगे और सास संगत जी सतगुरु जी फरमाते हैं यही, यही दशा जो, जो इस, इंसान इस इंसान की है ये वहम बरम, बरम अडम्बर प्रखंड के कुएं कुए में फंस गया है और सास संगत जी और जब कोई गुरु का प्यारा जब कोई गुरु सच्चा गुरु समझाता है तो ये क्या बोलता है कि नहीं ये झूठ बोल रहा है बहुत सारी दुनिया है सास संगत जी जो गुरु रविदास महाराज जी की गुरबानी सुनती है उनके सत्संग सुनती है कीर्तन सुनती है और सुनने के बावजूद भी वो वह भरम अडम्बर पखंड में फंसे हुए हैं है, है, है। क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि जिस तरह मेंढक जो है मानसरोवर के हंस पर यकीन नहीं कर रहा कि इससे बड़ा भी कोई स्रोत हो सकता है पानी का इससे बड़ी भी कोई दुनिया हो सकती है पानी की और इसी प्रकार साथ संग जी जब हमें गुरु समझाते हैं कि तेरे अंदर परमात्मा है तू परमात्मा का स्वरूप है तुझे जब भी परमात्मा मिलना है अंदर से ही मिलना है तो सात संगत जी फिर भी जो लोग हैं वो परमात्मा को बाहर ढूंढ रहे हैं जब हमें गुरु समझाता है गुरुबाणी समझाती है कि वह भरम अडम्बर प्रखंड में कुछ नहीं रखा हमें इनसे बाहर निकलना है और सास संगत जी फिर भी हम उन वहम भरम अड़म्बर प्रखंड में फंसे हुए हैं और किस कारण सात संगत जी जो अज्ञानता का कु है जो अज्ञानता का कुआ है, है उसकी वजह से और आज रविदास महाराज जी बड़ी, बड़ी कृपा कर, कर रहे हैं पावन पवित्र गुरबाणी में हमें समझा रहे हैं, हैं हमें हमें कि हमें वह भ्रम अडम्बर प्रखंड से बाहर आना है और किस मार्ग पर चलना है सात संगत जी सत्य के मार्ग पर गुरबाणी में सदगुरु रविदास महाराज जी होंका दे रहे हैं आवाज मार रहे हैं क्या तू? तू सोया जागे ए आना तय जीवन जग, जग सच, सच कर जाना कि तू कहा सो रहा है अज्ञानता के, के कुएं में उठ में तुझे जो जीवन, जीवन, जीवन है, है, है वो सत्य करके जाना है सच करके जाना है को बन जा राम को मेरा टांडा ला दिया जाए हो बन जा राम को सहज करो व्यापार मैं राम नाम तन ला दिया बिखला दी संसार कि सात जी जो संसार के लोग हैं ना वो झूठ का व्यापार करते हैं बिखला दी संसार उन्होंने जो अपनी दुकान, दुकान है ना, ना अपना, अपना जो, जो गड्ढा है, है वो विषय विकारों विशे से भरा हुआ, हुआ है, हुआ है।, है। और सतगुरु जी फरमाते हैं मैं सत्य का व्यापार करता हूं मैं सच का व्यापारी हूं है कोई ऐसा इंसान जो मुझसे सच का व्यापार करना चाहे सतगुरु कबीर साहिब महाराज जी फरमाते हैं कबीर सेवा को दऊ फलै एक संत, एक संत एक राम राम, राम जो दाता जो मुक्त को संत सिमरन करने, करने के लिए दोनों ही भले हैं एक, एक संत, संत एक राम, एक राम। प्रभु मुक्ति का दाता है तो साध संगत जी जो संत है जीव को सत्य का मार्ग दिखाता है उसको वहम भ्रम अडंबर प्रखंड से निकालता है उससे प्रभु का नाम जपाता है साध संगत जी पर फिर भी जो इंसान, जो इंसान है, है, है वो अज्ञानता के कारण मेंढक की भाती ये जो संसारिक जीव अज्ञानता के, के कारण संतों महापुरुषों से ही प्रश्न करता है ऐसा मेरा मन बमोया कचारा पार ना सोच और वहम भ्रम में ऐसा फंस जाता है किसे बाहर की दुनिया की कोई खबर ही नहीं है इसको ये नहीं पता कि मंतु ज्योत स्वरूप है कि मंतु परमात्मा की ज्योत है इसे ये भी नहीं पता जो ब्रह्मंड है, है, जो खोजे सो पावे कि जो परमात्मा ब्रह्मंड में है वही परमात्मा हमारे शरीर के अंदर है कर पैसा कमाने में बिजी है व्यस्त है सात संग जी हमें पैसा कमाना है सदगुरु अवदास महाराज जी हमें पैसा कमाने से, से नहीं रोकते पर कमाना कौन सा है सात संघ जी ईमानदारी की रोटी कमानी है ईमानदारी का पैसा है? और जी बड़ी बरकत, बरकत होती है ईमानदारी के पैसे में जितने भी, भी हमारे अंदर द्वेष हैं हैं, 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 हैं।, हैं हैं बुरी उन त्याग देना है हाथों से परमात्मा का स्मरण करना है वो सारी दुनिया का मालिक हमें अपने अंदर से ही मिल जाना है और अपनी जिम्मेवार निभाते हुए चाहे वो फिर परिवार की हो बच्चों की माता पिता की सेवा बच्चों की पढ़ाई उनको कामयाब करना सात्संगत जी समाज, समाज का हाथ, का हाथ पकड़ना, पकड़ना अपने आप, आप को कामयाब करें सबसे सब पहले फिर परिवार को कामयाब करें, करें फिर समाज का, समाज का हाथ पकड़ें इससे क्या होगा सात्संगत जी जो हमारा जीवन है वो धन्य हो जाएगा और परमात्मा का जीबा से परमात्मा का सिमरन करें तो जीवन जो है सात्संगत जी भवसागर से हम पार हो जाएंगे सगल पवन के नायका एक सा संगत जी आगे महाराज जी फरमाते हैं कि सब खंडों ब्रह्मांडों के मालिक प्रभु जी मुझे एक पल के लिए दर्शन दीजिए सब बंधनों से मुक्त होकर जीव को प्रभु के अनंत की प्राप्ति होती है सतसंग जी, जी मोहे जम डंड ला गई, गई, गई तजल सर्व, सर्व जंजाल जो सारे जंजालों को छोड़ देता, देता, वेहं, वेहं, बर्म, प्खंड, प्खंड, आते आते देता है वह बरम अडम्बर पखंड जितनी भी बुरी आदतें छोड़, देता है फिर उसे जमदूत भी तंग नहीं करते और सत्संग जी बहुत बड़ा सत्य है जो सत्य के मार्ग पर चलता है वो यमदूत से भी नहीं डरता क्यों क्योंकि उसका गुरु पूरा है और उसे कोई डर नहीं है कि उसने कोई माड़ा कर्म किया है बुरा कर्म किया है वो तो, वो तो सत्य के मार्ग, के मार्ग पर चल रहा है, है। जम जम लागई जंजालों को, को त्याग देता है छोड़ देता, देता है उसे जमदूत का डर भी नहीं लगता जो गुरु के दिखाए रस्ते पर चलता है सात संगत जी वो अपने जीवन को धन्य कर लेता है सगल पवन के नायका इक चिन्ह दर्श से दिखाई जी के हे मालिक हे प्रभु मुझे, मुझे एक क्षण आप दर्शन दीजिए बहुत, बहुत जन्म विचरे थे जन्म तुम्हारा लेख है, है। परमात्मा जी आपके दर्शन किए हुए आप आकर मुझे एक पल के लिए दर्शन दीजिए और सात संग जी जो सारे जो बंधन है ना इनसे मुक्त होकर जीव को प्रभु के आनंद की प्राप्ति होती यह जी प्रभु को मिलने के लिए बहुत व्याकुल हो उड़ता है और प्रभु के आगे प्रार्थना करता है कि प्रभु जी मुझे एक पल के लिए दर्शन दीजिए आपके दर्शन से मेरा मेरा मन शांत हो जाएगा मेरा जो जीवन है वो धन्य हो जाएगा और सात संग जी ये अवस्था कब आती है जब हम सारे जो जंजाल हैं वह भ्रम अडंबर प्रखंड त्याग कर गुरु वाले बनकर गुरु से शब्द लेकर सात संगत जी गुरु मंत्र लेकर उसकी कमाई करते हैं मलन पाई मत दवा तेरी गत लकी न जाए करो ब्रह्म चूकई मैं सुमत दे हो समझाए आगे सतगुरु अविदास महाराज जी समझाते हैं कि हे प्रभु जी अज्ञानता के कारण इस जीव की जो मत इतनी मैली हो चुकी है कि ये जीव ब्रह्म ज्ञान की पहचान नहीं कर पा रहा इसको, इसको इतना, इतना भी नहीं पता कि गुरुओं के गुरु धन धन जगत गुरु महाराज जी हमें सत्य का मार्ग दिखा, दिखा रहे हैं फिर भी ये, वहम ये वहम में फंसा हुआ है।, है।, है। आप कृपा दृष्टि कीजिए प्रभु जी जिससे जो सारे भ्रम हैं, वो दूर हो जाए मुझे शुभ व श्रेष्ठ बुद्धि प्रदान करो मलन पई मतमा तेरी गति लखी ना जाए सासंग जी जब, <Sanise> जब तक हमारी जो मत है, है ना जब, जब तक, तक वो मैली, मैली है, जब, जब तक हमारे मन में, में है, अहंकार है, है द्वेष द्वैश है, है, लालच है वासना है, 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 हमें परमात्मा की तो प्राप्ति हो प् ही नहीं सकती जब हम होते तब तू ना ही अब तू ही मैं ना ही जब तक इंसान के अंदर अहंकार है उसे परमात्मा नहीं मिलता और सात संग जी जब वो अहंकार अहंकार को दूर कर देता है गुरु के दिखाए रास्ते पर चलता है फिर उसे अंदर से ही परमात्मा की प्राप्ति होती है फिर अहंकार का कोई काम, काम नहीं रह जाता मलन मत माधवा, तेरी लखी न जाए। पर जिसकी मत मैली है ना सास संगत जी वो परमात्मा की कृपा जो गुरु की बानी है उसको समझ ही नहीं पाता करो कृपा ब्रह्मचू कई मैं सुमत देहो समझाए ਕਿਆਉ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕੇ ਅਗੇ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਕਰੇ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਵਹਿਮ ਭਰਮ ਅਡੰਬਰ ਪਖੰਡ ਹੈ ਉਹ ਦੂਰ ਹੋ ਔਰ ਹਮੇ ਵੀ ਸੱਤੇ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੋ ਜੋਗੀ ਸਰ ਪਾਵੈ ਨਹੀਂ ਤੂ ਗਣ ਕਤਨ ਅਪਾਰ ਪ੍ਰੇਮ ਭਗਤ ਕੇ ਕਾਰਣੈ ਕੌਰਵ ਦਾਸ ਚਮਾਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅਗੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਕਿ हे ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ बड़े, बड़े बड़े योगी, योगी भी आपके भी गुणों का अंत नहीं, नहीं पा सके क्योंकि, क्योंकि आपके गुण अनंत है कह रकत कथा कि परमात्मा जी आपकी, आपकी जो, जो कथा है वो कथी नहीं जा सकी। और जी जितने भी साधु हुए हैं जितने भी पूरे गुरु हुए हैं ना उन सबका एक ही फरमान था कि परमात्मा जी हमने आपकी प्राप्ति नहीं जासे की आपकी जो प्राप्ति है आपकी कृपा से हुई नहीं तो आमतौर पर सात संग जी लोग कहते हैं ना हमने मेहनत की हमने सेवा के सिमरण किया फिर कहीं जाकर परमात्मा की प्राप्ति हुई और है कैसा नहीं है पर सतगुरु जी फरमाते हैं कह रकत कथा की परमात्मा जी आपकी कथा कथी नहीं जा सकते और सात संग जी जितने भी गुरु हैं सच्चे गुरु उन्होंने भी यही ही कहा है परमात्मा जी हमने आपको प्राप्त नहीं किया आपकी कृपा हुई तब आपने दर्शन दिए हैं नहीं तू गुण कथन बड़े-बड़े योगी परमात्मा की खोज करते हैं वो परमात्मा का अंत नहीं पा सके प्रेम भगत का कारण है कोहर अवदास सतगुरु जी वर्णन करते हैं कि मैंने तो आपको प्रेमा भक्ति से पा लिया और ये सत्य है सात संग जी जिसके अंदर प्रेमा भक्ति है अपने गुरु के, के प्रति प्यार है इंसानियत के प्रति प्यार, प्यार है जो, जो परमात्मा को साची प्रीत करता है उसको, उसको कहीं जाने, जाने, जाने की जरूरत नहीं पड़ती अपने अंदर से ही वो परमात्मा की खोज कर लेता है साची प्रीत हम तुम से जोरी तुम से जोर अवर संग तोरी और सत्संग जी जब हम सारे जंजाल को तोड़ देते हैं ये जो झूठी प्रीतें हैं इनको छोड़ देते हैं ना फिर हमें सत्य की प्राप्ति होती है अंतर, अंतर लोभ पहुंच उठे।, उठे बाहर नौ जियो निर्मल नाम जपो सदगुरमुख अंतर की गत ताही जियो कि सात संगत जब, जब तक हमारे तक अंदर मैल है हमें तीर्थों पर स्नान करने का क्या फायदा ਔਰ ਜਦੋਂ ਹਮ ਗੁਰੂ ਦਾ ਦਿਆ ਹੂਆ ਸ਼ਬਦ ਜਪਤੇ ਹੈ ਉੱਠਤੇ ਬੈਠਤੇ ਕੰਮ ਕਰਤੇ ਸਮਾਧੀ ਲਗਾਕਰ ਤਾਂ ਸਾਤ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜੋ ਅੰਦਰ ਕੀ ਮੈਲ ਹੈ ਉਹ ਮਿਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੇ ਸੋ ਚੰਦਾ ਉਗਵੇ ਸੂਰਜ ਚੜੈ ਹਜ਼ਾਰ ਐਤੇ ਚਾਨਣ ਹੁੰਦਿਆ ਗੁਰ ਬਿਨ ਕੋਰ ਅੰਧਾਰ ਕਿ ਗੁਰੂ ਕੇ ਗਿਆਨ ਕੇ ਬਿਗੈਰ ਸਾਤ ਸੰਗਤ ਜੀ ਚਾਹੇ ਸੋ ਚੰ드ਰਾ ਉਗ ਜਾਏ ਜੇ ਸੋ ਚੰਦਾ ਉਗਵੇ ਸੂਰਜ ਚੜੈ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸੂਰਜ ਉਗ ਜਾਏ पर गुरु के ज्ञान के बगैर साथ संगत जो मन में, में अंधकार है वो रहता ही और है और ये अंधकार कैसे दूर होता है, होता है? नाम, नाम तेरे, तेरे की जोत लगाई पयो उजियारो पवन सगलारे के गुरु के ज्ञान की जोत सतगुरु जी को दुनियावी जोत की बात नहीं करते घी की तेल की सतगुरु जी फरमाते हैं तू नाम की जोत जगा अपने अंदर शब्द की जोत जगा और जिसके अंदर गुरु के ज्ञान की जोत जग जाती है परमात्मा के नाम की सात संग जी उसके, उसके मन, मन में जो अनेकों जन्मों, जन्मों का अंधकार है, है वो दूर, दूर हो जाता है बाहर ढूंढत बहुत दुख पावे, कर अमृत कटमाई जियो अवगुण छोड़ गुणाको ताओ कर अवगुण पचोताई जियो कि बाहर जो ढूंढता है वो दुखी रहता है परमात्मा जो परमात्मा को बाहर ढूंढते हैं वो दुखी रहते हैं और गुरबाणी का फरमान है श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी का कि हम, हम अवगुण छोड़ दें, अवगुण छोड़ गुणा को अवगुण और अवगुण छोड़ दें गुणों को धारण करें के दिखाए मार्ग पर चले हमें अंदर से परमात्मा की प्राप्ति हो जानी है अवगुण करने से सात जी मन पछताता है सात संगत जी आज बड़ी कृपा की है धन जगत गुरु सदगुर महाराज जी ने जो कु का, का मेंढक है, है उसकी उदाहरण देकर हमें, दे हमें समझाया है, है, है कि हमें, हमें कुएं का, का जो मेंढक है, है ना वो बनकर नहीं बन रहना हम सात संगत जी गुरु वाले बने इतने महान बन गुरु हैं सद गुरदास महाराज जी उनकी गुरबाणी पढ़े अमृत के अमृत का जो वेला है उस वेले उठ के सास संगत जी गुरु की वानी पढ़े संध्या समय की जो बाणी है अमृत समय की बानी संध्या समय की बानी पढ़े सासंग जी सुबह उठकर इशनान स्नान करो बानी पढ़ो परमात्मा का सिमरन करो जो गुरु ने शब्द दिया है उठते उठते बैठते बिस्तर से हो। जी, उठने से हो उठने पहले अब तो विज्ञान भी कहता कि हम एकदम से बिस्तर से ना खड़े हो। तो सात जी आप बैठ जाइए और परमात्मा का सिमरन कीजिए एक मिनट कीजिए दो मिनट कीजिए जितना कर सकते हो फिर बिस्तर से खड़े होइए ये तो अब साइंस भी कहती कि हमें एकदम से, से नहीं उठना, नहीं उठना चाहिए, चाहिए।, चाहिए। सोने, सोने के बाद, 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 बाद तो आप ऐसा कीजिए परमात्मा का कर लीजिए एक दो मिनट फिर बिस्तर से खड़े होइए स्नान कीजिए पाठ कीजिए सदगुरु रविदास महाराज जी का जो पावन पवित्र शब्द है उसका जाप कीजिए जो गुरु ने हमें गुरु मंत्र दिया है और काम धंधा करते सास संगत जी कोई भी काम करते हैं हम भी गुरु का जो मंत्र है वो जपते रहे सोहंग सतनाम, सतनाम का जाप करते रहे सास संगत जी हमारा जो जीवन, जीवन है वो धन्य हो जाएगा और जितने भी भ्रम उनको छोड़ दे जिस कुएं में हम रह रहे हैं अज्ञानता का उससे हम बाहर निकले दुनिया बहुत बड़ी है ये परमात्मा बहुत बड़ा है सास संगत जी और बैठा कहाँ है आपके अंदर जितने भी संत महापुरुष हैं उनका एक ही विचार है सब कुछ करम बाहर नाही बाहर टोले सो परम पलाई जय कारण तट तीर्थ रतन पदार्थ कट ही कि जी सब कुछ अपने शरीर के अंदर ही है जब भी हमें परमात्मा की प्राप्ति होनी है इस शरीर में से ही होनी है और जो बाहर परमात्मा को ढूंढ रहा है वो वह भ्रम नहीं जिस परमात्मा को हम तीर्थों पे ढूंढते हैं वो हमारे अंदर बैठा है जय कारण तट तीर्थ जाई रतन पदार्थ कट ही माई और साथ जी, अपतन का जो करे विचार तिस नहीं जम कंकर करे खुआर सतगुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं सो आइए इतनी की बिनती आज की प्रवान कीजिए साथ जी जो महापुरुषों के मिशन है उनके साथ जुड़िए अपने बच्चों को खूब पढ़ाइए बाबा साहब ने भी यही कहा था पढ़ो सतगुरु रविदास महाराज जी का भी यही

स्कूल कॉलेज साथ संगत जी हमें अच्छी शिक्षा देंगे हम कामयाब होंगे बिजनेसमैन बनेंगे सरकारी नौकरी लेंगे, लेंगे प्राइवेट नौकरी करेंगे राजनीति में आएंगे कामयाब होंगे और जो गुरु का ज्ञान अंधकार से बचाएगा सात संगत मानसिक गुलाम होने से बचाता है वह भरम अडम्बर प्रखंड से बचाता है और बाबा साहब का दूसरा उपदेश जुड़ो सतगुर महाराज जी फरमाते हैं सतसंगत मिल रही है माधो जैसे, जैसे मधुमक्खी कि हमें एक हमें साथ, साथ मिलजुल कर रहना, रहना है कैसे जैसे, जैसे मधुमक्खियां आपस में रहती, रहती हैं है। और संघर्ष करो प्रादीनता पाप है जान लियो रहमीत रविदास दास प्रादीन सो कौन करे है प्रीत के गुलामों के साथ कोई प्यार नहीं करता सत्संग जी मानसिक गुलामी भी पाप है शारीरिक गुलामी भी पाप है सदगुरु जी फरमाते हैं प्रादीनता पाप है कि जीव गुलामी पाप है और इससे बाहर आने के लिए क्या करना है सात जी ऐसा चाहूं राज में जहां मिले सबन को अन्न छोट पड़े सब संबस है रवदास रहे परसन के ऐसा राज जहां पे कोई भेदभाव ना हो कोई जात पात ना हो और सात जी सबको एक समान हक मिले किसी के साथ अन्याय ना हो सबको भरपेट खाना मिले कोई खाली पेट ना सोए ऐसा जो बेगमपुरा है सदगुर महाराज जी उनकी, उनकी बात करते हैं उस अवस्था उस की, की बात करते, करते हैं बेगमपुरा शहर को नाओ दुख अंदो नहीं ऐसा बेगमपुरा तभी आ सकता है अगर हम गुरु के दिखाए मार्ग पर चलें वह बरम अडंबर प्रखंड छोड़कर गुरु के दिखाए मार्ग पर चले सासंग जी हमारा भी जीवन धन्य होगा और जिसको हम रास्ता बताएंगे उनका भी जीवन धन्य होगा सासंग जी हर सो हीरा चाड़ कर आन की आस ते नर दो जक जाहेंगे सतपा खै रवदास ते नर दो जक जाहिंगे ਸਤਿ પાਖੇ ਰਵਦਾਸ ਜਪੋ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸਤਨਾਮ ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਰਭੈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰਵਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਤਨ ਗੁਰਦੇਵ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ